हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे आप सब लोग। गैस आज मैं कहाँ पे आई हूँ। एक बहुत ही डिफरेंट वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को ज़रूर एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज नो ग्रॉसरी शॉपिंग, नो शॉपिंग मॉल, नो आउटलेट, और बिल्कुल डिफरेंट तरह की वीडियो। आप देख रहे होंगे मेरे पीछे कितना खूबसूरत व्यू आ रहा है। आज मैं कर रही हूँ कैंपिंग। ये एक क्या कहते हैं इसको, एक सडन प्लान बना। मैंने क्यों ना आप लोगों को भी साथ लेके चलूँ कैंपिंग के लिए, और मेरे साथ देखें आज हम क्या क्या करते हैं, इतना एंजॉय करते हैं। तो आज सिर्फ आप लोग, एज यू नो, आई एम नेचर लवर और आई लव नेचर, तो मैंने कहा आज क्यों ना एक नेचर से अच्छी सी खूबसूरत सी वीडियो बनाई जाए। सो आ जाए मेरे साथ, बस ये जगह देखें, इतना सुकून है इधर। तो ये मौसम चेक करें बस, फुल ऑन बारिश वाला। वाह, ये देखो वहाँ पे बारिश हो रही है साइड पे। ये मेरा कैंप है, दूसरा कैंप है इसी जगह पे, और दूसरा जो हमारे साथ इनका कैंप, ये देखे। ये बड़ा, काफ़ी बड़ा कैंप है। एटलीस्ट इसमें 4 लोग आराम से सो सकते हैं। और वो मेरा कैंप है। ये हमारा, हमने चाय रखी है इस पर, भी चाय बनेगी। लकड़ियाँ हमने जला दी हैं, ये थोड़ी सी वुड्स कलेक्ट करके आए थे, और अभी बस बारिश होने वाली है, अभी वापस हमें भागना पड़ेगा। ओ कैंप साइड में सो के मज़ा आएगा, इसकी बात ही कुछ और होती है। लकड़ियों की चाय बात ही कुछ और है। A few moments later. मैं तो बैठ गई टेंट में। ओह माय गॉड, ये मेरा छोटा सा कैंप। इस वक्त कितनी तेज बारिश है, ओह क्या अंधेरा। अभी बारिश हल्की हो गई है फाइनली। इतनी तेज बारिश, हम ऐसे भागे सारे गीले। 1 सेकंड लगा, सिर्फ 1 सेकंड में बूम, हर चीज़ गीली हो चुकी है। उफ, ये भी एक अलग ही एक्सपीरियंस, इसका मज़ा ही कुछ और है, जो चीज़ रोज़ रोज़ नहीं होती। उफ, आई फील सो हैप्पी। और मेरा पूरा कैंप गीला हो गया। ओह नो, देखें छोटा सा कैंप है, गीला हो चुका है, मैं पूरी गीली हो चुकी हूँ। काफ़ी बारिश यहाँ भी आ चुकी है। ओह, ओए बारिश तो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। ओए हवा, ओह माय गॉड, भागो। मेरा कैंप गीला हो गया। ओह,
आपके साथ ये मंदिर पूरा रिकॉर्ड करना चाहती हूँ, आपको दिखाऊँ। कैंप में कुछ भी हो सकता है, यू हैव टू बी रेडी। हमें पता था बारिश होने वाली, बट हमें नहीं पता था। ओह नो, मेरा पूरा कैंप भर गया हो। Oh no. ये कैंप की हालत भाई, कैंप के साथ मैं भी गई, उड़ गई पूरी गीली। ये वो एक ऐसा मोमेंट था कि कंट्रोल नहीं हुई हवा से। बस अभी तक बारिश जरा थम गई है, बट स्टिल मेरा पूरा कैंप उड़ गया। ओह, कैंपिंग वेंट रॉन्ग। ओह गॉड, चलो कोई नहीं, एवरीथिंग हैपन। बस अभी अब इसको फिर से मुझे सही करना पड़ेगा, इसकी सारी जिप्स भी ख़राब हो गई है। तो ये रख दिया। आई वॉज देयर, मेरा ये पूरा जगह कैंप थी, ठीक है। उड़ के आई केम हेयर, तो सब कुछ गीला, एवरीथिंग इज़ वेट। अब मौसम का मज़ा आएगा, तो बारिश ख़त्म, कैसे तैर रहे हैं। अच्छा खासा कैंप था मेरा, यहाँ इन लोग सब तैनात हो गए। इतनी तेज़ बारिश, वाज अ गुड एडवेंचर, मज़ा आया। होना चाहिए टाइम टू टाइम ऐसे। बट इट्स वेंट रॉन्ग। देखो कैसी चीज़ उड़ गई, यू कैन सी। मेरा ये पूरा उड़ निकल गया उसके हुक से, पूरा सत्यानाश हो गया उसका। यहाँ हमने 4 हुक्स डाले थे, दूसरा आई डोंट नो किधर है, बट अभी तक बादल, दे आर सेइंग कि हम और बारिश है। तूफ़ानी बारिश थी, वेरी तूफ़ानी बारिश। मैं उड़ गई। वाह, से बिजली हर जगह पे वो हो रही है। उफ, बस पानी चेक करो, ये चेयर्स भर चुके हैं, सारी लकड़ियाँ गई हमारी। अभी फिर से बारिश स्टार्ट हो रही है, वो भर गया है। ये इसमें इतना पानी नहीं है, बस फाइन।